हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज इस वीडियो में जानेंगे फ्रेंड रिवर बैंक का क्या अर्थ होता है। आज इस वीडियो में अच्छी तरह जानेंगे फ्रेंड हिंदी अर्थ। नदी का किनारा, नदी तट, तटबंध, किनारा क्षेत्र, नदी घाट। तो फ्रेंड एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। एग्जाम्पल, दे सेट ऑन द रिवर बैंक। दे सेट ऑन द रिवर बैंक। हिंदी अर्थ, वे नदी के किनारे बैठे। तो फ्रेंड मैं उम्मीद करता हूँ रिवर बैंक का अर्थ बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। तो आज बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।